फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। हिंदुस्तानी किचन में आपका स्वागत है। फेस्टिवल सीज़न में बहुत सारी मिठाइयाँ बना ली, मीठा खा खा के थक गए हैं, तो क्यों ना अब कुछ लंच की भी तैयारी कर ली जाए। तो आज हम बनाने वाले हैं कलकत्ता की फेमस क्लब कचौड़ी। शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको 1 कटोरी उड़द की दाल को रात भर भिगा के रखना है। अभी इसे ग्राइंडर में डालकर दरदरा पीस लें। अब आप इसमें डालें 1 इंच अदरक का टुकड़ा, एक और थोड़ी सी हींग, थोड़ा पानी डाल के इसका पेस्ट बनाएं। बिल्कुल महीन पीसना है आपको। दाल पिस चुकी है। अब एक परात में लें आप 2 कटोरी मैदा और 3/4 कटोरी सूजी। अब आप इसमें डालें 1/2 टेबल स्पून नमक, 2 टेबल स्पून ऑयल। अभी सबको अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब आप इसमें डालें पिसी हुई दाल। अब इस मैदे और सूजी का हमें एक टाइट डो रेडी करना है, जैसे हम पूड़ी का डो रेडी करते हैं ना, बिल्कुल वैसे ही। कलकत्ता में ये क्लब कचौड़ी बहुत फेमस है, बहुत सारी शॉप्स में मिलती है। ये डो रेडी है। इसे एक गीले कपड़े से ढककर अलग रख देते हैं। अब हम तैयारी करते हैं सब्जी की। एक ग्राइंडर में आपको डालना है 2 तेज पत्ते। हम अपना गरम मसाला खुद बनाएंगे। अब आप इसमें डालें इलायची। अगर आपके पास बड़ी इलायची है तो आप वो भी डाल सकते हैं। इसमें डालें 6 से 7 लौंग, 1/2 टेबल स्पून सौंफ, एक दालचीनी का टुकड़ा और काली मिर्च। मेरे पास काली मिर्च पिसी हुई थी, मैंने वो डाल दी। आपके पास खड़ी हो डाल दें। इसे दरदरा पीस लें। दूसरी तरफ एक बाउल में 1 टेबल स्पून पिसी धनिया, 1/4 टेबल स्पून हल्दी, 1/4 टेबल स्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टेबल स्पून देगी लाल मिर्च। इन मसालों को अच्छे से मिक्स कर लें। कढ़ाई में एक बड़ा टेबल स्पून ऑयल को गरम करें। इसमें डालें जीरा, हींग। हींग डालने में कंजूसी बिल्कुल भी ना करें। जीरे के भुनने में जो हमने अपना गरम मसाला बनाया था ना, वो डाल दीजिए और उसे अच्छे से भून लें। अब बाउल वाला मसाला भी डाल दें। इन मसालों को लो फ्लेम पर भून लें। मसाले जल ना जाए तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल दीजिए। मसाला भुन चुका है। अब आप इसमें डालें 2 टमाटर की प्यूरी। मैंने टमाटर में हरी मिर्च और अदरक भी पीस लिया था। अब इसमें डालें नमक एज़ पर टेस्ट। टमाटर को 2 से 3 मिनट भूनिए। ये देखिए टमाटर अच्छे से भुन गया है और उसने तेल को छोड़ दिया है। सीरियसली किचन में बहुत अच्छा महक आ रहा है। टमाटर भुन चुका है। इसमें डालें 4 उबले आलू और आलूओं को 1 मिनट टमाटर के साथ भूनें। ये आलू भुन चुका है। इसमें डालें गरम पानी। आलू की सब्ज़ी में पानी गरम ही डालें ताकि जो सब्ज़ी का प्रोसेस है वो ठंडा ना हो, कम ना हो। अभी सब्ज़ी को 4 से 5 मिनट पका लीजिए। ये देखिए सब्ज़ी की रंगत कितनी अच्छी आई है। ऑन द अदर हैंड डो भी रेडी है कचौड़ियाँ बनाने के लिए। इसके छोटे छोटे पेड़े काट लें। कचौड़ियों को बेल लीजिए। मैं 2 कचौड़ी एक साथ डालूंगी, इसलिए मैंने 2 कचौड़ियों को बेल लिया है। अभी मीडियम गरम ऑयल में इन कचौड़ियों को फ्राई कीजिए।
कढ़ाई में जगह ज़्यादा थी तो 2 कचौड़ियाँ मैंने और डाल दी है। इसे मीडियम फ्लेम पर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करें। ये लीजिए, क्लब कचौड़ी तैयार है। देखिए कितनी टेस्टी, खस्ता और करारी लग रही है। बची हुई कचौड़ियों को भी फ्राई कर लें। है ना कचौड़ी बनाने का इजी तरीका, न भरने का झंझट न फटने का झंझट। लीजिए, क्लब कचौड़ी तैयार है। तो कैसी लगी मेरी ये रेसिपी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।